breathe in, breathe in, breathe out, release Bhukmari, Bhukmari. इसको पीछे रखो इस पैर, एक लंबा सांस लीजिए, breathe out, फिर से पीछे स्लाइड पीछे करिए पैर को बस, इसको करिए, एक लंबा सांस लीजिए, breathe out, पैर नीचे आए ऊपर आए, बिल्कुल रिलैक्स होना, ठीक है। फुल रिलैक्स होना, स्टार्ट एक लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, बिल्कुल रिलैक्स होइए, एक लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, धीरे छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, रिलैक्स छोड़िए, एक लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, फिर से एक लंबा सांस लेंगे, ब्रीथ आउट, इसको मोड़िए, बेंड करिए, जैसे मोड़ती है इसके ऊपर, इसमें पेन तो नहीं आ रहा, ठीक है। बिल्कुल रिलैक्स होना है, ढीला, बिल्कुल ढीला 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 ढीला, एक लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, स्ट्रेट करिए, सीधा कर लीजिए, इसको क्रॉस करिए इसके ऊपर, इसमें पेन आ कहाँ पर, बिल्कुल रिलैक्स हो, बिल्कुल ढीला ढीला, अभी भी आ रहा है, अभी भी आ रहा है, ज़्यादा आ रहा है, रिलैक्स हो, इसको भी मोड़िए, इसको क्रॉस करिए इसके ऊपर, ये वाला है, इसमें भी आ रहा है, बिल्कुल रिलैक्स, हम उल्टा लेते हैं, और थोड़ा मेरी तरफ आइए, और आगे, बिल्कुल रिलैक्स होना है, ठीक है, तो बॉडी बिल्कुल रिलैक्स होना है, हाथ को साइड में रखो, हेड को एक साइड टर्न करो, किसी एक साइड, बिल्कुल रिलैक्स होना, ठीक है। लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, फिर से एक लंबा सांस, ब्रीथ आउट, लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, एक लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, फिर से एक लंबा सांस लेना है, ब्रीथ आउट, थोड़ा सा नीचे आ जाइए, नीचे और नीचे, बस बैक सीधी है ना,
इसमें भी देखो आप ऐसा करके देख सकते हो, इसमें भी पैर में डिफरेंस है। ऐसा क्यों है फिर? एक थोड़ा कोई मोटा स्पाइन है। का, स्पाइन नहीं, मोटा नहीं है, ये देखो ना, ये ऊपर की तरफ है पैर, ये नीचे की तरफ थोड़ा है ना। तो रीजन क्या है इसका? स्पाइन की दिक्कत? माल अलाइनमेंट की वजह से। बिल्कुल रिलैक्स छोड़ना है, ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स। एक लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, एक लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, एक बार एक लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, रिलैक्स, वेरी गुड। अब देख रहे हैं बराबर हो गया ना। इसको मोड़िए, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ना, ठीक है, एक लंबा सांस लीजिए, ब्रीथ आउट, इसको बेंड करिए, थोड़ा सा उधर रख सकते हैं, इधर की तरफ थोड़ा लेफ्ट अपने सकते हैं, और थोड़ा इसको बेंड करिए, बिल्कुल रिलैक्स होना, ठीक है, बेंड करिए इसको। इसमें पेन तो नहीं आ रहा? कहाँ पर? ये बिल्कुल रिलैक्स होना, इसको रिलैक्स करिए। इसमें पेन आ रहा है या नहीं? हाँ? थोड़ा है। यहाँ ये बिल्कुल रिलैक्स होना, ठीक है।